السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد، آپ سب بچوں کا اور ساتھ ساتھ میں بڑوں کا بھی استقبال ہے، اور میں سمجھتا ہوں ہر بڑے کے اندر بھی کہیں کوئی بچہ چھپا ہوتا ہے. تو آج کے ہمارے پروگرام میں ہم کنٹینیو کرنے والے ہیں ہمارے پروگرام کلرز آف اسلام. اور ہم نے پچھلی بار کیا سیکھا تھا؟ دو باتیں. ہم نے فرسٹ کیا سیکھے تھے؟ اللہ کے احسان میں کون سے احسان، کون سا احسان؟ کون سے احسان کے بارے میں ہم نے دیکھے تھے؟ کون سے احسان کے بارے میں؟ اور اگر نہیں سن سکتے تو کیا ہوتا؟ بولو جلدی. نہیں سن سکتے تو کیا ہوتا؟ یس. اور ہم کیا دیکھتے ہیں کہ دوسری چیز ہم نے دیکھی کہ اچھا برا کس کے ہاتھ میں ہے؟ آزمائش. اللہ تعالیٰ آزمائش کے طور پر کیا تھا وہ؟ آزمائش کے طور پر اللہ تعالیٰ نعمتیں بھی دیتے ہیں اور پریشانی بھی دیتے ہیں. کچھ لوگ پاس ہو جاتے ہیں، کچھ لوگ فیل ہو جاتے ہیں. آپ لوگوں کو پاس ہونا ہے، فیل ہونا ہے؟ انشاءاللہ بولو، انشاءاللہ پاس. اوکے، ابھی اگلی بات. اچھا کس کے ہاتھ میں ہے دینا؟ اللہ. اللہ کے ہاتھ میں یا آپ کے ابا کے ہاتھ میں؟ اللہ. اور آپ نے کہا آپ کے ابا ٹوائے دیتے ہیں، تو جلدی بتاؤ. اور اللہ تعالیٰ ابا کے دل میں خیال بھی ڈالتے ہیں. ابا کو ہدایت و توفیق اس چیز کی تب ملے گی جب اللہ تعالیٰ چاہیں گے. پیسے کب ملیں گے ابا کو؟ جب اللہ تعالیٰ چاہیں گے. تو دینے والا کون ہے؟ اللہ یا ابا؟ ابا یا اللہ؟ ذریعہ ابا بھی بن سکتے ہیں، ذریعہ ٹیچر بھی بن سکتے ہیں، ذریعہ امی بھی بن سکتی ہیں، ذریعہ کوئی بھی بن سکتا ہے، لیکن دینے والا کون ہے؟ اللہ. یس، یاد رکھیں گے. اور آزمائش آتی ہے اگر آپ کا رنگ کوڈ گم ہو گیا. سنو، لے کے کون گیا؟ کوئی چور لے کے گیا آپ کے پاس سے رنگ کوڈ. کوئی چور آپ کی شوز لے کے چلا گیا. کون لے کے گیا؟ کون لے کے گیا؟ چور. لیکن کس کی مرضی سے گیا وہ؟ اللہ تعالیٰ چاہتے تو چور. یس یس یس، تو بات صحیح ہے. ابھی پوائنٹ کیا ہے؟ آزمائش دینے والا کون ہے؟ اللہ. اور نعمتیں دینے والا کون ہے؟ اللہ. اب یہاں پہ کوشچن کیا ہے؟ سنو، بہت امپورٹنٹ کوشچن. اگر اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ آپ کو کوئی چیز نہ ملے، نہ ملے، اور پوری دنیا چاہتی ہے کہ آپ کو وہ چیز مل جائے، تو کس کی مرضی چلے گی؟ اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ نہ ملے اور دنیا چاہتی ہے کہ مل جائے، تو کس کی مرضی چلے گی؟ اللہ کی. اور اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ آپ کو کوئی چیز مل جائے اور پوری دنیا کے لوگ، سب چور، سب لوگ، سب دنیا بھر کے لوگ، وہ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ کو نہ ملے، کس کی مرضی چلے گی؟ اللہ کی مرضی یا دنیا کے لوگوں کی مرضی؟ سوچو سوچو سوچو، صحیح جواب کیا ہے؟ میرا سوال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر چاہتے ہیں کہ کوئی چیز آپ کو مل جائے اور دنیا کے لوگ چاہتے ہیں کہ نہیں ملے، نہیں ملے، تو کس کی مرضی چلے گی؟ دنیا کے لوگوں کی کہ اللہ تعالیٰ کی؟ اللہ تعالیٰ کی. دنیا کے لوگ چاہ رہے ہیں کہ آپ کو نہیں ملے، یہ اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ مل جائے. جیسے کہ اللہ تعالیٰ ان لوگ کو دے گے، اللہ جیسا چاہے کرے. ان لوگوں کے پاس بہت کم، لیکن اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ مل جائے، تو کس کی مرضی چلے گی؟ اللہ تعالیٰ کی مرضی چلے گی. اب چلو، بہت امپورٹنٹ سوال، اور یہ آپ لوگوں نے صحیح جواب دی، اس لیے آپ سب کے لیے ایک ایک پینسل. اوکے، اب امپورٹنٹ سوال سنو، سنو. آپ کے پاس کچھ چیز ہے معلوم ہے؟ سنو بھی برابر سے، یہ بتاؤ یہ گھڑی کس کی ہے؟ آپ کی گھڑی ہے؟ بتاؤ، یہ گھڑی میں ٹائم دکھ رہا ہے؟ صحیح ٹائم دکھتا ہے، غلط ٹائم دکھتا ہے؟ اوکے، آپ کیا استعمال کرتے ہو گھڑی کا؟ گھڑی کا یوز کیا ہے؟ دیکھنے کا، ٹائم دیکھنے کا. اوکے، اچھا ابھی بتاؤ، اگر آپ کے دل میں خیال آئے کہ یہ گھڑی آپ نے کل تو نہیں پہنے تھے، نہیں پہنے تھے نا، آج پہنے ہو،
अगर दिल में ख्याल आए कि जिस दिन ये घड़ी पहनता हूँ ना वो दिन बहुत अच्छा जाता है, और जो दिन घड़ी नहीं पहनता हूँ ना वो दिन खराब जाता है, तो ये ख्याल सही है गलत है? क्यों गलत है? क्योंकि ऐसा हो नहीं सकता। अच्छा बुरा किसके हाथ में? अल्लाह की मर्जी से। अल्लाह की मर्जी से घड़ी की मर्जी से घड़ी की मर्जी है ये घड़ी की कुछ मर्जी है नहीं। किसकी मर्जी है? अल्लाह ताला की। हाँ अल्लाह ताला की मर्जी चलती है, किसी और की मर्जी चलती है? किसकी मर्जी चलती है? अल्लाह। अच्छा मालूम है क्या आपने देखा होगा अल्लाह ताला की मर्जी अगर कोई घड़ी पहना तो घड़ी खराब हो जाएगी, फिर उसमें बैटरी डालेगा तो फिर यानी कि घड़ी की तो ताकत इतनी भी नहीं है कि वो खुद से अपने अंदर बैटरी डाल दे। घड़ी तो खुद के अंदर अपनी बैटरी भी नहीं डाल सकती है, घड़ी तो खराब भी हो जाती है। ये क्या है? मखलूक है। मखलूक मखलूक यानी ये क्या है? मखलूक है। मखलूक यानी क्रिएशन। अल्लाह ताला कौन है? खालिक क्रिएटर। हाँ अल्लाह ताला की मर्जी के आगे किसी की मर्जी नहीं है। ओके चलो अब ये बता कि मान लो कि जैसे आपके पास एक बॉल है। अच्छा ये बॉल ये जो सही जवाब देंगे ना आपको आपके लिए बॉल मैं देना चाहूँ थक गया हूँ, ये मेरे सामने पड़ा है, मैं चाहता हूँ ये सब आप लोगों के पास आ जाए इंशाल्लाह, और फिर कुछ और मेरे पास आए। आपको ये बॉल चाहिए? ओके चलो यही बॉल लेंगे। मुझे बताओ कि अगर आपके पास ये बॉल है सपोज, और ये सचमुच आपका हो जाए सपोज, और आपके दिल में ख्याल आया कि ये बॉल जब से आया है ना तब से सब अच्छा अच्छा हो रहा है मेरे साथ। सुन रहे हो? खुदा सुने, जब से ये बॉल आया है मेरे पास तब से सब कुछ अच्छा अच्छा हो रहा है। हाँ और बॉल नहीं था ना तो प्रॉब्लम चल रहा था। ये सही है गलत है? गलत है। गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि अल्लाह की मर्जी बॉल की मर्जी चलती है नहीं। क्यों? अब जब कोई बोल रहा है नहीं बॉल जब से आया है तब से मेरा सब कुछ अच्छा चल रहा है। बॉल नॉन लिविंग थिंग है। बॉल नॉन लिविंग थिंग है इसलिए। ओके चलो चलो अभी ये बॉल नॉन लिविंग थिंग है। अब सपोज आपने कहा किसने कहा घर में बेबी आया है? आपके घर में बेबी आया है? बेबी लिविंग थिंग है ना? अब कोई बोले जब से बेबी आया है ना तब से घर में सब कुछ अच्छा अच्छा हो रहा है। और बेबी नहीं था ना तो तभी उससे पहले सब सैड सैड होता था। बेबी जब से आया है तब जॉब मिल गया, बॉस ने सैलरी दे दी और गिफ्ट्स आ गए और न्यू शर्ट आ गया और बेबी बेबी जब से आया घड़ी आ गई। बेबी जब से घर में आया है तब से घर न्यू बन गया। ये सही है गलत है? गलत है। लेकिन आपने कहा ये नॉन लिविंग थिंग है, ये नॉन लिविंग है। मुझे बताओ ये नॉन लिविंग है बेबी लिविंग है? जब से बॉल आया तब से घर में सब कुछ तब से सब कुछ अच्छा होने लगा, ये रॉन्ग है। अच्छा बुरा किसके हाथ में है? बॉल के हाथ में है क्या? नहीं। किसके हाथ में है? तो आपने कहा ये नॉन लिविंग है लेकिन बेबी तो लिविंग है। फिर लेकिन लिविंग है बेबी के आने के बाद से सब कुछ अच्छा हो गया। लिविंग हो या नॉन लिविंग हो अच्छा बुरा किसके हाथ में? ना लिविंग के हाथ में ना नॉन लिविंग के हाथ में। अल हय्यू ऑलवेज लिविंग के हाथ में। किसके हाथ में? चलिए मैं आप लोगों ने जो सही सही जवाब दिए ना तो सचमुच आप लोगों से खुश होकर आप लोगों के लिए दो दो एक एक बॉल्स। यस अल्हम्दुलिल्लाह फाइनली। हाँ फाइनली। चलिए आप लोग सब बच्चों ने सब सही जवाब दिए, आपको वैसा आना चाहिए। ओके बाद में मिलेंगे इंशाल्लाह। तो हम लोग ये देख रहे हैं। चलो चलो बॉल अभी खेलने के लिए नहीं है। ये बताओ अच्छा बुरा किसके हाथ में? अल्लाह के हाथ में। कुछ लोग बोलते हैं सुना है आपने किसका मुंह देख लिया मैंने पूरा दिन खराब हो गया। किसका मुंह देख लिया? खुदा तुम्हारा मुंह देखा मेरा दिन खराब हो गया। युसरा तुम्हारा मुंह देखा मेरा दिन खराब हो गया। अब्दुल्ला का मुंह देख के दिन खराब हो गया। हमजा तुम्हारा मुंह देख के दिन खराब हो गया। ये सही है गलत है? क्यों गलत है? गलत है सही है? अच्छा बोले अच्छा ऐसा बोले कि खुदा तुम्हारा मुंह देख के दिन अच्छा हो गया, युसरा का मुंह देख के दिन अच्छा हो गया, हमजा का देख के अच्छा हो गया, अब्दुल्ला का देख के अच्छा हो गया। सही है गलत है? अच्छा हो गया वो भी सही है गलत है? अच्छा हो गया सही गलत है जल्दी बताओ। सही है गलत है? यस ये बात तो आपको ट्रक मिलने वाली है। वेरी गुड। तो हम लोग ये देखते हैं कि अच्छा बुरा किसके हाथ में है। किसी का फेस देखने से दिन अच्छा होता है? नहीं। अच्छा आपको मालूम है सुनो अभी गौर से, ये है ना ट्रक और एक ट्रक और एक ट्रक। आप लोगों ने काली बिल्ली देखी? काली बिल्ली
काली बिल्ली देखे उदा ब्लैक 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 काली बिल्ली फुल ब्लैक होती है फुल ब्लैक यस एक आइस ग्रीन होती है नहीं व्हाइट होती है मुझे बताओ बताओ आप चल रहे हो रास्ते पर ये चल रहे हो कौन है ये हमजा है और तुम भी हो अब्दुल्ला ये अब्दुल्ला है सुनो तुम लोग दोनों भी हो चलो आ जाओ तुम लोग दोनों की दो पेंसिल ये है युसरा ये है हुदा चार लोग जा रहे हैं रस्ते पर सुन रहे हैं आप लोग जा रहे हो और ये है काली बिल्ली हाँ एक काली बिल्ली ये अच्छा वो है नहीं ये चलो वो है चलो ओके देख रहे हो ये है कौन है हमजा ये हमजा है ये अब्दुल्ला है ये युसरा है ये हुदा है चारों जा रहे हैं और सामने से काली बिल्ली रास्ता काट गई बोलो अब क्या करोगे तुम लोग काली बिल्ली देखे हो ना ब्लैक कलर की कैट ब्लैक कलर की कैट रास्ता काट गई अब क्या करोगे बोलो अब बोलो चारों बोलो कि तुम्हारे अगर यहाँ पे चॉइस है तुम लोग आगे जाओगे या वहीं पे सो जाओगे बैठ जाओगे या वापस जाओगे पीछे वापस जाएंगे वापस क्यों जाएंगे नहीं आगे चलते रहेंगे आगे चलते रहेंगे अल्लाह से तुम क्यों वापस जाएंगे काली बिल्ली अल्लाह से डरेंगे अल्लाह से डरेंगे नहीं सुनो सवाल आप जा रहे थे रास्ते पे जा रहे थे फिर क्या हुआ काली बिल्ली रास्ता काट के गई क्रॉस करके गई काली बिल्ली रास्ता क्रॉस करके गई अब आप क्या करेंगे बताओ कहाँ पे जाएंगे आगे जाएंगे कि पीछे आएंगे आगे क्यों जाएंगे आगे जाना था इसलिए हाँ अच्छा लेकिन काली बिल्ली काटी रास्ता तो लोग क्या बोलते हैं मालूम है आपको क्या बोलते हैं लोग नहीं मालूम है आपको मालूम है क्या बोलते हैं लोग क्या बोलते हैं अरे आप लोग पीछे मुड़ जाने का पीछे मुड़ जाने का बोलते हैं क्यों पीछे चलने का क्यों अल्लाह से डरने का नहीं नहीं लोग क्या बोलते हैं क्या बोलते हैं हश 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 बिल्ली को बिल्ली को लेकिन यहाँ लोग क्या बोलते हैं मालूम है आपको लोग बोलते हैं कि काली बिल्ली रास्ता क्रॉस करके गई तो कुछ बुरा होने वाला है काली बिल्ली है स्कूल में तो फिर वो लड़के ने क्या बताया मालूम फिर स्कूल में क्या बोला कि तुम तेरे बुक घूमने वाले है उसने जाके अपने उसके बैग में से बुक निकाल के किधर छुपा दिया था ऐसा किया था उसने फिर उसके बाद टीचर को जाके बोला फिर टीचर ने उसको डांटी उसके बाद उसने बुक दिया उसको ओके तो मतलब काली बिल्ली रास्ता क्रॉस करके गई तो क्या होता है अच्छा होता है बुरा होता है कुछ भी नहीं कुछ भी नहीं अच्छा होता है कुछ भी नहीं होता है आपने बिल्कुल सही जवाब दिए बिल्कुल सही जवाब काली बिल्ली रास्ता काट गई तो क्या होता है कुछ भी नहीं होता कुछ भी नहीं होता कुछ भी नहीं होता किसकी मर्जी चलेगी काली बिल्ली की अल्लाह की याद रखेंगे वो आपके स्कूल में काली बिल्ली उसका क्या करेंगे मतलब किसी कुछ होता नहीं है बुक गुम होती है पैर काली बिल्ली क्रॉस करती है तो कुछ नहीं होती क्योंकि काली बिल्ली क्या है अल्लाह की बनाई हुई मखलूक है बेचारी काली बिल्ली का क्या फॉल्ट है काली बिल्ली का क्या फॉल्ट है उसको ऐसा सोचते हैं लोग उस बारे में बुरा बुरा सोचते हैं तो देखो क्या है काली बिल्ली रास्ता काट गई तो कुछ होता है कुछ नहीं ओके अच्छा वॉच पहनने से ये वॉच से कुछ होता है कुछ नहीं हाँ अच्छा बुरा किसके हाथ में अल्लाह के याद रखेंगे ये अगर आप लोग ये बात याद रखेंगे तो पता क्या होने वाला है आप लोग बहुत स्ट्रांग बन जाएंगे आप लोग बहुत आप लोग बहुत कैसे स्ट्रांग हो जाएंगे अल्लाह की मदद होगी क्योंकि अगर आप काली बिल्ली रास्ता काट गई तो फिर क्या होता है आदमी डर डर के जीता है हाँ बोले किसका मुंह देख लिया मैंने हमजा का मुंह देख लिया खुदा तुम्हारा मुंह देख लिया मैंने दिन खराब हो गया ये क्या होता है इंसान कैसे जीता है डर डर के जीता है कौवा काय काय कर रहा है हाँ फिर क्या और क्या बोलो प्लेट टूट गई चप्पल पे चप्पल चढ़ गया डर डर के जीना है जब अल्लाह पे भरोसा करते हैं ना अल्लाह पे भरोसा करते हैं ना स्ट्रांग हो जाते हैं क्या होते हैं स्ट्रांग हो जाते हैं आपको स्ट्रांग बन के जीना है कि वीक बन के जीना है स्ट्रांग बन के जीना है कि वीक बन के जीना है स्ट्रांग बन के जिएंगे स्ट्रांग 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 तो ये है आज का पैगाम और हमारे पास आ गया है कुछ शरबत
लेकिन ये शरबत आपके पास आने से पहले कुछ सवालों के जवाब देने पड़ेंगे। हाँ, सबसे पहला सवाल कि ये शरबत मैं आप लोगों को दूंगा तो पहले मैं खुद ले लूं हाँ। फिर आप लोगों को दूं हाँ। या सेकंड मैं लूं सेकंड या थर्ड मैं लूं या फोर्थ लूं या फिफ्थ लूं फोर्थ फिफ्थ है ना फाइव है ना हम लोग फाइव फिफ्थ यही तो अब तुमने तो सब नंबर बोल दिया तो कोई ना कोई तो सही होगा ही तो सही क्या है फर्स्ट मैं लूं कि सेकंड कि थर्ड फर्स्ट मैं है फिर तुम लोग फिफ्थ फोर्थ थर्ड क्या ये बिल्कुल सही जवाब फिफ्थ मतलब लास्ट मालूम है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया क्या सिखाया सुनो हदीस सही मुस्लिम की हदीस है नहीं नहीं वो नहीं ये हदीस है इन साकील कौम आखिरुहुम शुरबन जो पिलाने वाला है वो लास्ट में खुद लेगा कभी आपके घर में मेहमान आते हैं या आप किसी को पिलाते हो पिलाए हो किसी को हाँ। कब पिलाए हो तभी मेहमान आए थे मेरे तो आपने पिलाया हो हाँ। तो आपका नंबर फर्स्ट है कि सेकंड है कि थर्ड है कि फोर्थ है कि लास्ट है लास्ट आपका नंबर क्या है बताओ जल्दी पिलाते हैं तो नहीं लास्ट लास्ट पिलाने वाले का नंबर क्या है नहीं जब कोई मेहमान आएगा तो हम लोग का थर्ड लास्ट रहेगा और हम लोग के मम्मी पापा का लास्ट रहेगा अच्छा वो पिलाने वाले मेन वो लोग हैं पिलाने वाले हाँ तो जो मेन पिलाने वाले ना उनका नंबर लास्ट तो मेरा नंबर फर्स्ट है कि लास्ट है फर्स्ट है कि लास्ट है हुदा लास्ट है कि फर्स्ट है लास्ट है बिल्कुल सही जवाब तो मेरा नंबर तो लास्ट है अब पहले आप लोगों का नंबर है तो मैं किससे पहले दूं पहले अब देखो देखो एक मिनट आपके पास ये ना हमजा है ना हमजा इसके पास तो ट्रक है और तुम्हारे पास अब्दुल्ला के पास तो ट्रक भी है और बॉल भी है और तुम्हारे पास प्लास्टिक का बॉल है और गर्ल्स को पहले देना चाहिए बॉयज को पहले देना चाहिए गर्ल्स को पहले देना चाहिए बॉयज को पहले बिग बॉय को पहले तुम सबसे बिग हो ना यहाँ पे क्या एज है तुम्हारी व्हाट इज योर एज नाइन सेवन सिक्स तो बिग को पहले देंगे कि स्मॉल को पहले देंगे स्मॉल को पहले देंगे कि बिग को पहले देंगे ट्रक वाले को पहले देंगे कि बिना ट्रक वाले को देंगे सब गलत सब के सब गलत ये लो सुनो इसके अंदर रूल क्या है ना स्मॉल एंड बिग नहीं है ट्रक वाले नहीं है कि बिना ट्रक है तुम्हें पहले ट्रक वाले को लास्ट ऐसे नहीं है रूल जो छोटे तो छोटे भी बड़े भी ये भी रूल नहीं है क्या रूल है कौन बताएगा जो सही जवाब देगा उसको मिलेगी तीन चॉकलेट्स तीन चॉकलेट्स एक साथ में सही जवाब देने वाले को एक मिनट हाँ क्या हो ट्रक वाले को पहले देंगे रॉन्ग आंसर ऐसा नहीं मालूम कैसे मालूम पड़ेगा पूरा शरबत इधर ही पड़ा है और हम लोग सोच रहे हैं कि किसको पहले दें हाँ जैसे कि हम लोग के घर में मेहमान है उसको पहले देना चाहिए बड़े बड़े लोगों को पहले देंगे एल्डर ओल्ड पर्सन को पहले देंगे बच्चों को पहले देंगे बच्चों को जो ना ओल्ड को ना बच्चों को ना ट्रक वाले को ना बिना ट्रक वाले को ना बॉल वाले को ना बिना जो दिया उसको तो लास्ट आएगा ना नंबर लास्ट तो मैं हूं ये तो कंफर्म्ड है बाकी पहले किसको दे चलो ये चॉकलेट भी शायद मेरे लिए होने वाली है सही जवाब है जो भी राइट पर है जो राइट साइड मेरा राइट हैंड कौन सा है ये मेरा राइट हैंड है ना तो जो मेरे राइट साइड पर है ना राइट साइड पे कौन है पहले युसरा इज फर्स्ट क्योंकि राइट पे है हुदा इज सेकंड बिकॉज उसके बाद हुदा है एंड अब्दुल्ला हमजा इज थर्ड अब्दुल्ला इज फोर्थ एंड आई एम लास्ट रुको सेकंड क्वेश्चन पीने से पहले पीने के कुछ रूल्स याद रखो तो सिर्फ बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे यस बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे फर्स्ट रूल करेक्ट इसलिए आप लोगों को मिलेगी चॉकलेट एक नहीं वन वन वाली है ये ओके सेकंड बताओ अब सांस ची सांस रुको सांस ले रहे हो हाँ
तो सांस कहाँ लेंगे? ग्लास के अंदर लेंगे कि ग्लास से बाहर लेंगे? ग्लास के अंदर सांस लेना अच्छी बात है गलत बात है? हाँ, ग्लास के अंदर तीन बार रुकते अपन पी के तभी सांस लेना। नहीं तो सांस है ना ग्लास के अंदर, सांस कैसे लेते मालूम है? अब मैं नहीं करके बताऊंगा, लेकिन देखो नोज में से एयर बाहर निकल रही है, देखो निकल रही है बाहर, निकल रही है, करो करो, निकल रही है निकल रही है कि नहीं? नोज में से एयर आ रही है, वो एयर ग्लास के अंदर जाना चाहिए। नो दिस इज ये ब्रदर्स, आपको एक दूसरे का केयर करना है, एक दूसरे का ख्याल रखना है। ओके, क्या है मामला? चलो जल्दी बताओ। हमें ये हदीस मिलती है, नहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन यतनफस फिलीना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया, सुन रहे हो दा? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया कि फिलीना बर्तन में सांस मत छोड़ो, सांस नहीं छोड़ना चाहिए। और अन यनफख फी ना, उसमें फूकना चाहिए, फूकना भी नहीं चाहिए ना सांस छोड़ना चाहिए ना सांस नहीं तो फूकना नहीं चाहिए। फैन के नीचे रखेंगे, क्या बात बोले माशाल्लाह, बिल्कुल सही, फैन के नीचे रखेंगे। हाँ, फूकना मना है, फूकना मना किया, किसने मना किया? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फैन ऊपर है तो नीचे हवा आ रही है तो फूकना नहीं, फूकना तो नहीं चाहिए, मना है। तो आप लोग इसमें सांस लेंगे अंदर? नहीं। क्या पढ़ के पिएंगे? बिस्मिल्लाह। और हदीस है कि बेहतर है कि तीन सांस में पीना, बेहतर है कि तीन सांस में पीना। चलो बिस्मिल्लाह। तीन से ज्यादा लेना है तो, तीन से ज्यादा सांस लेना है तो ले सकते हैं, ऐसा नहीं कि सांस रुक गया तीन ही लेना है तीन से कम बेहतर नहीं है। हालांकि एक हदीस में दो का भी मेंशन है, और हकीकत में एक का भी मेंशन है, कभी कम पानी है भाई, अभी तीन में कैसे होगा? तो एक का भी एक हदीस में, लेकिन बेहतर है तीन। लेकिन तीन से ज्यादा हो तो हो सकता है, तीन से कम होना लेस प्रेफरेबल है। सांस अंदर नहीं लेना है। यस ओके। और क्या रूल है इसमें? अल्हम्दुलिल्लाह, चलिए आगे बढ़ते हैं। सोचो सोचो ये क्या है ग्लास में? ग्लास में अंदर क्या है? कुछ सोचो कि इसके अंदर कुछ गरम गरम भरा हुआ है। गरम है, गरम। अभी क्या करोगे? गरम है अगर तो क्या करेंगे? फूक सकते हैं? फूक सकते हैं? नहीं। फूकना क्या है? गलत। मना है। अच्छा अब ये बताओ, अब गरम है पीना है तो क्या करेंगे? चक्का लगेगा ना टंग को? तो फिर फैन में? फैन नहीं बिखा है, फैन नहीं, यहाँ पे है फैन नहीं है ना, फिर तो फिर उसको थोड़े टाइम रख देना चाहिए, 15-20 मिनट एक जगह पे। यस दिस इज वन पॉइंट माशाल्लाह, 15-20 मिनट उसे रख दो। और बताओ रख कर ओके, और कोई आइडिया है? और उसको फैन के नीचे रखो, फैन के नीचे रखो। और कोई आइडिया है? और बोले फैन तो है नहीं, अगर फैन नहीं मिले हाँ, या फैन के नीचे जगह नहीं मिल रही है हाँ, तो क्या करेंगे? तो बाहर की हवा तो रख देने का। नहीं बाहर नहीं, 10-15 मिनट। यस 10-15 मिनट वो बोल चुके हैं, उनको चॉकलेट भी मिल चुकी है। और कोई आइडिया बताओ? बाहर रख सकते हैं। कहाँ बाहर? बाहर घर के बाहर, वहाँ के काली बिल्ली आके पी लेगी तो? नहीं कभी कुछ, कभी तेरी बहुत बारिश सन तो उसको गर्म ही करेगा बाहर। और कोई आइडिया बताओ? और कोई आइडिया बताओ? जो और आइडिया बताएगा उसको मिलने वाला है ये इरेजर और शार्पनर। यस इरेजर और शार्पनर मिलेगा सब वो लोगों को जो सही आइडिया बताएंगे, क्योंकि क्या होता है ना बहुत से लोग बोलते हैं हाँ, कोल्टी भी आती है, कोल्टी कोल्टी नहीं है ये हॉट वाली है, और ये टीवी नहीं हो सकता है कुछ और एसी ऑन करके उसमें खाना ठंडा करेंगे। हालांकि आइडिया डिफिकल्ट है लेकिन आइडिया तो है। ओके और बताओ? लेकिन एसी नहीं रहेगा तो? हाँ एसी नहीं है ना, फैन भी नहीं है, तो जस्ट बोलो आइडिया बताओ और क्या कर सकते हैं? एसी नहीं मिलेगा तो कुछ दिमाग इस्तेमाल करो। विंडो के पास विंडो में तभी बारिश होगी, तभी
बारिश होगी तभी रखोगे कि बारिश कब होगी ताकि एटलीस्ट आइडिया लगाए, क्योंकि बहुत से लोग हार जाते हैं, बोलते हैं मुझे कोई आइडिया नहीं पता है। बोलो जल्दी और बताओ। अच्छा कुछ और कर सकते हैं इसको, अगर ये बड़ा ग्लास है ना, इसमें ठंडा होने में टाइम लगेगा, अगर इसको सॉसर में डालोगे हाँ तो ठंडा हो सकता है। जल्दी ठंडा होगा ना, तो ये शार्पनर और इरेजर मेरे लिए। हाँ और बताओ। लेकिन हमको तो मिल गया शार्पनर। ओके और बताओ। ये तो शार्पनर मिल चुका है। और क्या? हाँ अगर फैन है देखो रहेगा तो कूलर के सामने भी रख सकते हैं। कूलर के सामने रख सकते हैं, फ्रिज में डाल सकते हैं। हाँ यस नहीं अच्छा है, मना है ना। हाँ हाँ कुछ लोग बोलते हैं फ्रिज के ना गरम गरम चीजें नहीं डालना चाहिए। यस यस फ्रिज खराब है उसका। हाँ हाँ बोलते हैं लोग। यस यस ओके तो एनीवे कुछ कुछ चॉकलेट चाहिए ना। यस यस मिलनी चाहिए इस बात की चॉकलेट। तो बहुत ही ज्यादा ठंडा हो जाएगा फ्रिज में रखेंगे तो बहुत ज्यादा ठंडा हो जाएगा। यस भूल जाएगा फ्रिज में रखकर तो ज्यादा ठंडा हो जाएगा। यस यस कंपनी की तरफ से आए यहाँ पर। ओके चलिए तो ये सब बातों का फाइनल खुलासा ये है कि सुन्नत पर अमल करना है और बाकी दूसरे रास्ते ढूंढने हैं, दूसरे रास्ते मिल जाएंगे लेकिन जो सुन्नत में आ गया उस पर हमें अमल करना है। तो बच्चों आज के दिन में हमने क्या क्या सीखा अभी तक, बताओ जल्दी बताओ जल्दी बताओ। यस बिल्कुल सही। और क्या सीखे हमने? अच्छा बुरा किसके हाथ में? अल्लाह के। अच्छा बुरा अल्लाह के हाथ में। यस यस ये सारे ट्राई जो किए ना उसके लिए हाँ, तो ये सब चीजें हमें करना है ख्याल। यस इंशाल्लाह। तो हमने पीने के आदाब देखे और हमने कुछ सुन्नतें देखी, हम आगे कंटिन्यू रखेंगे हमारा प्रोग्राम। आप सबको मैं दावत देता हूँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें सीखते रहिए साथ में। ये जो चीज़ें हैं इसमें आप भी अपने आप को इसका हिस्सा समझिए। आप सब हम सब मिलकर कुरान और हदीस की कुछ बातें सीख रहे हैं खास बच्चों के लिए, तो ये मौका है हम सब के लिए और इसे सीखना है, इस पर अमल करना है। हर बार जब पानी पियेंगे उसका याद रखना है, चाहे ठंडी चीज पी रहे हो चाहे गर्म चीज पी रहे हो, ये तमाम चीजों को हमें सीखना है। हम बहुत सिंपल तरीके से सीख रहे हैं, बहुत सारी नहीं और बहुत आसान है इंशाल्लाह। ध्यान रखना भी बहुत आसान है, डिफिकल्ट है इजी है। हाँ तो ये चंद बातें हैं और हम सबको अमल करना है। देखते रहिए हमारा प्रोग्राम और कई सारी बातें। यस हाँ हाँ वो हमने वो भी देखे थे कानों की अहमियत। देखते रहिए हमारा प्रोग्राम कलर्स ऑफ इस्लाम। फिर मिलेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।